हुए हैं मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव और जो वहां पर बच्चे भर्ती हैं, मध्य प्रदेश के जो बच्चे भर्ती हैं उनसे वो मुलाकात करेंगे, उनका हालचाल जानेंगे। डॉक्टर से भी वो चर्चा इस दौरान कर सकते हैं। उन्होंने पहले ही साफ कर दिया था कि जो दोषी होगा, जो गड़बड़ करेगा वो बख्शा नहीं जाएगा और ये तय है कि लगातार एक्शन लिया जा रहा है। उनकी हर एक मूवमेंट पर पूरी नजर बनी हुई है। नागपुर पहुंचे हुए हैं मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव। आज वो मुंबई के दौरे पर भी जाने वाले हैं। उससे ठीक पहले नागपुर में वो उन बच्चों से मुलाकात कर रहे हैं जो इस बीमारी के चलते पीड़ित हैं या जो इस कफ सिरप से जुड़े हुए हैं। ऐसे बच्चों से मुलाकात वो करेंगे, उनके परिजनों से मुलाकात करेंगे। उन्होंने ये भी कह दिया है कि बच्चे जो बीमार हैं उनका खर्च, उनके इलाज का खर्च सरकार उठाएगी। अस्पताल में भर्ती बच्चों को देखने के लिए मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव पहुंचे हुए हैं। मिलने आया हूं और जहाँ जिस प्रकार से हमने प्रशासन को ताकीद किया है, नागपुर प्रशासन भी चिंता कर रहा है, एम्स के डॉक्टर भी चिंता कर रहे हैं। मेरे साथ माननीय अध्यक्ष हेमंत खंडेलवाल जी, हमारे वहाँ के सांसद बंटी साहू जी छिंदवाड़ा और हम सब, डॉक्टर पंडागरे, बैतूल विधायक, सारे लोग हर एक प्रकार से प्रयास कर रहे हैं कि हमारे में से किसी को कष्ट नहीं आए और जितना जो बेहतर से बेहतर हो सकता है। हमने कहा किसी बात की आवश्यकता हो, यहाँ से कहीं ले जाके एम्बुलेंस लगाना हो या कहीं भी, हमने कहा नहीं, जितना बेहतर हो सकता करें भी रहे हैं और उम्मीद करेंगे कि जितना जल्दी अच्छे हो जाए, स्वस्थ हो जाए, सारी व्यवस्था सरकार के द्वारा से कर रहे हैं। सर, दवा निर्माता वाला गिरफ्तार हो गया। एक सेकंड भैया। हमने, हमारी सरकार ने कहा कि कोई भी अपराधी है, जैसे दवा निर्माता अपराधी है, हमारी पुलिस उसको तमिलनाडु भी गई है, वहाँ से भी पकड़ा है और हम जो भी जहाँ भी होगा, जो गलती करेगा, हमारी पुलिस उसको छोड़ने वाली नहीं है, सरकार छोड़ने वाली है। हमने निर्देश दिए हैं हर हालत में कठोर कार्रवाई करें। कितने बच्चों की मौत हुई है? तो डॉक्टर मोहन यादव ने क्या कुछ कहा वो आपने भी सुना। नागपुर पहुंचे हुए थे, बच्चों से उन्होंने मुलाकात की है, जो बच्चे भर्ती हैं उनके परिजनों से बातचीत की है। सारा खर्च सरकार उठाएगी, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अगर कोई दिक्कत आए तो उसकी जानकारी दें। आज महाराष्ट्र के वो दौरे पर हैं। उससे पहले, सबसे पहले शुरुआत उन्होंने नागपुर से की है, जहां वो बच्चों से मिले, पीड़ित बच्चों से मिले हैं। क्या कुछ उन्होंने कहा है वो आपने सुना। जो भी दोषी होगा बख्शा नहीं जाएगा, वो कहीं भी होगा, कहीं से भी उसे पकड़ कर लेकर आएंगे। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव, उन्होंने ये साफ कर दिया है। अस्पताल प्रबंधन से, डॉक्टर से भी उन्होंने बातचीत की। बच्चों की रिकवरी कैसी चल रही है इससे लेकर बातचीत की है। जो खर्च होगा वो सरकार वहन करेगी, ये बात पहले ही वो क्लियर कर चुके हैं। तो नागपुर से मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव को अभी आपने सुना। बच्चों से मुलाकात की, परिजनों से मुलाकात की। उन्हें कहा है कि सरकार इस संकट की घड़ी में उनके साथ है, उन्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, उन्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इस दौरान डॉक्टर से और जो अस्पताल प्रबंधन है उनसे भी मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने बातचीत की है। नागपुर में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव पहुंचे और जो बच्चे भर्ती हैं उनसे उन्होंने बातचीत की, उनके परिजनों से बातचीत की। अलग अलग अस्पतालों में मध्य प्रदेश के जो बच्चे हैं, छिंदवाड़ा के आसपास के, महाकौशल अंचल के, उन बच्चों का उपचार जारी है। उन सभी परिवारों को आश्वस्त किया गया है कि उन्हें परेशान होने, डरने की कोई जरूरत नहीं है, सरकार उनके साथ है। सिर्फ छिंदवाड़ा अकेले की बात कर ली जाए, अब तक 19 बच्चों की जान कफ सिरप के चलते जा चुकी है। इस मामले में एक्शन भी शुरू हो गया है, गिरफ्तारियां भी हो गई हैं। जो श्रीसन फार्मा का मालिक है उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। रंगनाथन, उसे दबोच लिया गया है। ट्रांजिट रिमांड लेने की कोशिश हो रही है, क्योंकि दूसरे राज्य का ये मामला है। तो कोशिश हो रही है कि जल्द से जल्द पेश करके और ट्रांजिट रिमांड पर मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा लाया जा सके और फिर
इससे पड़ताल होगी। खबर यह भी है कि जो तमिलनाडु की मशीनरी है, प्रशासनिक मशीनरी, वो सपोर्ट नहीं कर रही है। कुछ रिकॉर्ड्स, हर दवा एक सीरियल नंबर से बिकती है। हर दवा के कफ सिरप पीने के कारण से जो घटना हुई है, उन बच्चों के, घायल बच्चों से मिलने, बीमार बच्चों से मिलने आया हूँ। और जहाँ जिस प्रकार से हमने प्रशासन को ताकीद किया है, नागपुर प्रशासन भी चिंता कर रहा है, एम्स के डॉक्टर भी चिंता कर रहे हैं। मेरे साथ माननीय अध्यक्ष हेमंत खंडेलवाल जी, हमारे वहाँ के सांसद बंटी साहू जी छिंदवाड़ा, और हम सब, डॉक्टर पंडागरे, बैतूल विधायक, सारे लोग हर एक प्रकार से प्रयास कर रहे हैं कि हमारे में से किसी को कष्ट नहीं आए, और जितना जो बेहतर से बेहतर हो सकता है। हमने कहा किसी बात की आवश्यकता हो, यहाँ से कहीं ले जाकर एयर एम्बुलेंस लगाना हो या कहीं भी, तो हमने कहा नहीं, जितना बेहतर हो सकता करे भी रहे, और उम्मीद करेंगे कि जितना जल्दी अच्छे हो जाए, स्वस्थ हो जाए। हमारी सरकार ने कहा कि कोई भी अपराधी है, जैसे दवा निर्माता अपराधी है, हमारी पुलिस उसको तमिलनाडु भी गई है, वहाँ से भी पकड़ा है, और हम जो भी जहाँ भी होगा, जो गलती करेगा, हमारी पुलिस उसको छोड़ने वाली नहीं है, सरकार छोड़ने वाली है। हमने निर्देश दिए हैं, हर हालत में कठोर कार्रवाई करें।